ढोलकपुर के बाहर के जंगल की गुफा में रहता था। अपने जादू से मिट्टी के सिपाही बनाता था। चीन टपाक डमडम मैं बहुत खुश था। जैसे जैसे हम मंत्र पढ़ेंगे आप ईद करेंगे, वैसी वैसी आपको मंत्र पढ़ना है, आप ईद करना। हाँ यजमान, जैसे जैसे हम मंत्र पढ़ेंगे आप ईद करेंगे, वैसी तुमको भी करना है। मंत्र पढ़ना है, ईद करना है, ठीक ना? हाँ तो हाथ को ऐसे सरिया लीजिए, हाथ को ऐसे सरिया लीजिए। हाँ मंत्र बोलिएगा जजमान। चीन टपाक डमडम हम सबका मकसद एक ही है, जेल की जिंदगी से छुटकारा। और हम सबका दुश्मन भी एक ही है, जिसकी वजह से आज हम यहाँ हैं। हाँ मंत्र बोलिएगा जजमान। चीन टपाक डमडम exclusive